आज है हमारे फार्म में चिक्स का दूसरा दिन और रात के टाइम थोड़ा थोड़ा हमें इस तरह से मूवमेंट कराना होता है। अभी वैसे टेम्परेचर तो अच्छा बना हुआ है, लाइट भी काफ़ी है, लेकिन चिक्स को हैबिट रहती है शुरू के 2-3 दिन तक तो थोड़ा कॉर्नर में जाने की या जिस तरफ पर्दे रहते हैं उस साइड जाने की। तो हम थोड़ा थोड़ा इस तरह से मूवमेंट करा देते हैं रात में 1 या 2 बार। इससे क्या है, चिक्स जो साइड में बैठे रहते हैं जिनको पानी नहीं मिल पाता वो भी मूवमेंट करके पानी पी लेते हैं। तो रात में आप इस चीज़ का ख्याल रखिए। और आप देख लीजिए हमारा पूरा पोल्ट्री फार्म रात में कुछ इस तरह से है।